ये आपके तोतू हैं? काटी कर लेगा छोटा ये छोटा ओ नारे दो मादी ने उनका नक नीला थले जड़ा बैठा है ओ ए नारे ओ जड़ा है ओ ये दो मादा है ये भी पेड़ है अंदर दो अंदर है ओ देखो ਇਹਦਾ ਫੜਨ ਨਾਲ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ वो से प्यास लगी वो पानी पी रहा है हाँ पानी ओए ओए ये इताने ये पानी है तब ये मरता है तो तब ये दो कॉकटेल ने अफ्रीकन ने ते और लव बर्ड ने लव बर्ड अंदर ने ਇਹ दो कॉकटेल ने बाकी अफ्रीकन तोते ने ते इन्हां दे जनाब पिंजरे लैदा लैदा दोवें पिंजरे उतों जीप दे उत्ते बन के लै आउण दोवें वेले पे ने लैदा लैदा पा लैण पिंजरे दे विच इत्थे ये तोते किसके हैं तोते किसके हैं
काटी कर लेगा, काटी कर लेगा ये। वो प्याले करते हैं, प्याले प्याले है वो तो नहीं वही है पापा क्यों नहीं अब बोलो क्या हुआ है, क्या हुआ है, किधर है, किसका भाई है, भाई का क्या नाम है, नाम है भाई का। ये भाई ये तोते किसके तोते, ये नहीं नजर आ रहा। ਇਹ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਲਵ ਬਰਡ ਵੀ ਵਿੱਚੋਂ ਝਾਤੀਆਂ ਮਾਰ ਰਹੇ ਨੇ। One, two, three, four, five, six, seven. वो है आगे क्या है? आगे ये हाँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. शाबाश। ये बड़ा पुराना सीकन पेल। वे ये क्या कर रही हो? नेशनल जापानी कंपनी, जापानी टीवी 1985 मॉडल। ओल्ड इज गोल्ड। और ऊपर तोतों का वॉशरूम बना हुआ है। ये पारे पारे तोते लव बर्ड कॉकटेल ते अफ्रीकन तीन ने। एक नर होर लियाना पैना है क्योंकि पेरां च रहिंदे ने, पेर बनाने। ते जनाब लव बर्ड का भी पेर है ते कॉकटेल का भी पेर है। ये कोई इंसान या अरबी तो नहीं ना जिहड़ा कल्ला होवे ते दो बीवियां होण। ये एक जान तोता एक ही बीवी बनांदा, एक ना भी अपना कपल बनांदे ने, पेर बनांदे ने। वो बोलो जी, उसका जवाब दो बेचारी से। चलो जी, अब तोता बस करें वीडियो। काफ़ी बन गई है। अच्छा जी, ये तोते किसके हैं? आपके किधर गए हैं? आपके भी तोते रखे हुए थे आपने भी, किधर गए हैं?